हेलो जी, नमस्कार, राम राम, राधे राधे। तो बस ऐसे ही अचानक से हम निकल पड़े हैं लद्दाख राइड पे। वैसे मैं 2 बजे के आसपास निकल गया था, लेकिन मैंने कैमरा जो है बहुत देर बाद माउंट किया है। ये आई थिंक अमृत सुखदेव पहुंचने वाले हैं हम। सो दिस इज डे 1 लद्दाख ट्रिप। अकेला ही मैं निकल पड़ा हूँ। प्लान इतना सडन था, ऐसा है कि मेरे पास कोई बुकिंग नहीं है। जो पहले की बुकिंग्स थी सारी वो मैं कैंसिल कर चुका था। तो अब जो है देखते हैं कैसे रहता है। लद्दाख का जो परमिट है वो एक्सपायर हो चुका है, बट आई थिंक मैं सिर्फ इसी होप में जा रहा हूँ कि मैं थोड़ी रिक्वेस्ट करूँगा तो मुझे जाने देंगे वो। नहीं तो अगर वहाँ पे रिन्यू होता होगा तो वहाँ पे रिन्यू कर लेंगे, वहाँ पे ले लेंगे परमिट। बाकी तो मैं रिक्वेस्ट ही कर सकता हूँ कि जी मौसम ख़राब हो गया था, इस वजह से मैं नहीं आया, अब मैं थोड़े से दिन बाद आया हूँ। और नहीं जाने दिया तो फिर अपने बाइक मोड़ के वापस आ जाएंगे। और क्या, कश्मीर में बैठ जाएंगे कहीं, है ना, पहलगाम जैसी जगह घुमाएंगे कहीं। अभी आज का जो टारगेट है वो रहेगा जलंधर। घर पे जब मैंने मैप में जलंधर लगाया था तो उसने 8:30 बजे का मुझे एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अराइवल दिखाया था ETA। अब देखते हैं मैं कितने बजे तक पहुंचता हूं। अभी कुछ पता नहीं है, बहुत कुछ रैंडम चल रहा है, बहुत कुछ रैंडम चल रहा है इस टाइम पे। दिमाग काफ़ी इधर उधर है, जिसको वापस फोकस में लाने की ज़रूरत है। ये जो है GT रोड है, चंडीगढ़ जाने के लिए हाईवे। आगे फिर मतलब ये अम्बाला जाएगा, अम्बाला से लुधियाना, जलंधर, है ना, पठानकोट, जम्मू, उधमपुर। हम कश्मीर साइड से जा रहे हैं तो कश्मीर होते हुए निकलेंगे। इस हाईवे पे मैं कभी भी पहले बाइक से इतना आगे तक नहीं आया हूँ। कार से मैं बहुत बार आया हूँ। ये बाइक एक बार गर्म हो जाती है तो 90 की स्पीड पे बड़े प्यार से आप क्रूज़ कर सकते हो इस पे। हाँ, 3-4 घंटे भी चल जाएगी ये इजीली। आप में थोड़ा सा अगर उतना दम है कि आप 3-4 घंटे बाइक चला सकते हो कंटिन्यूस, सो दिस मशीन कैन गो एट 90। तो इतनी पावर है इसमें। तो हम ऐसे ही चलेंगे 80, 85, 90, 80, 85, 90। नो ओवर स्पीडिंग, being very careful on the road and make the most of this trip। जैसे कि वंडरदा बोलते हैं, लाइफ इज एंजॉय। तो भाई डे 1 हो गया है। जैसे कि आज का टारगेट था जलंधर पहुंचना, लेकिन वो नहीं हो पाया है। मैं फिलौर में ही रुक गया हूँ और यहाँ पे मैंने एक छोटा सा जो है किसी लॉज में रूम ले लिया है, तो आज के लिए यहीं रुकेंगे। बाकी जो कल की जर्नी होगी वो यहाँ से शुरू करके टारगेट होगा श्रीनगर, और फिर परसों श्रीनगर से सीधा लेह। तो ये प्लान है अभी अगले 2 दिन का। और देखते हैं, श्रीनगर यहाँ से लगभग 10:30-11 घंटे दिखा रहा है मैप में। सो सुबह जल्दी निकलने की कोशिश करेंगे और टाइम से पहुँचेंगे। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। डे 1 की समाप्ति। बाय बाय, गुड नाइट। तो भाई डे 2 के लिए अपनी
तैयारी हो गई है, अब हम निकलने वाले हैं। टाइम हो रहा है 5:15। आज किसी भी हालत में श्रीनगर पहुंचना है अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे। आज रुकेंगे नहीं पहले, ठीक है। ये अपनी जोंगा है, तैयार हो गई है बिल्कुल, रेडी फॉर डे 2। लेट्स गो। हेलो जी, नमस्कार, राम राम, राधे राधे। तो अपने दिन सेकंड डे की शुरुआत हो चुकी है। 5:20 पे मैं निकल गया था और अब जालंधर सिटी क्रॉस करके हम जो है पठानकोट की तरफ निकल चुके हैं। मौसम है बहुत बढ़िया, प्लेजेंट हो रखा है, बिल्कुल गर्मी नहीं लग रही है। अब ना सुबह कॉफ़ी मिली है ना ही कुछ खाने को मिला है, तो बीच में मैं ऐसी नींद सी आने लगी थी तो मैं रुक गया था। मैंने एक कोक पी ली। एक बिस्किट का पैकेट खा लिया। जब आप बाहर निकलो ना घर से, जब आप ट्रैवलिंग पे हो, तो एक हेल्दी डाइट मेंटेन करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाता है यार। अब मैंने यहाँ पर आकर के रुक करके इनसे पूछा कि कॉफ़ी है आपके पास? वो बोले कॉफ़ी नहीं है। अब हाँ, इनके पास कॉफ़ी होती तो मैं शायद ब्लैक कॉफ़ी पी लेता। ब्लैक कॉफ़ी पी के आगे के चल पड़ता। अब बाइक चला रहा था तो हल्की हल्की सी नींद सी आ रही थी, तो मैंने सोचा यार चलो अब यहीं रुक के कुछ खा पी लेते हैं, आगे देखेंगे फिर। और जनरली मैंने ये नोटिस किया है कि ये ढाबों पे कॉफ़ी मिलती नहीं है। चाय मिल जाती है बहुत इजीली, चाय तो मतलब होती ही है सबके पास, कॉफ़ी नहीं मिलती। और मैं अपनी कॉफ़ी कैरी नहीं कर रहा। अभी ये पठानकोट के रास्ते हम चल चुके हैं। आज हमको चलना है लगभग 500 किलोमीटर, जिसमें से मैं अराउंड 75-80 किलोमीटर्स आ चुका हूँ। अभी 408 किलोमीटर और जाना है। तो आज का टारगेट है श्रीनगर। अभी कहीं रुक करके या तो कॉफ़ी पीनी पड़ेगी या फिर एक स्टिंग पीनी पड़ेगी। एक थोड़ा ना कैफीन का शॉट चाहिए। एक कैफीन का बढ़िया सा शॉट मिल जाए तो फिर मैं नॉन स्टॉप चला दूँगा 3-4 घंटे। पंजाब में ना मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि यहाँ पर लोग ना अपनी गाड़ियों पे दूसरे देश के झंडे बहुत प्रिंट करा के रखते हैं। अमेरिका का झंडा होगा और कनाडा का झंडा होगा, है ना, इंग्लैंड का झंडा होगा। उसी मात्रा में मतलब मैंने इंडिया का फ्लैग जो है वो बहुत कम देखा गाड़ियों पे। राइट साइड से बढ़िया सूरज उगने वाला है, मौसम भी ठंडा हो रहा है, मज़े आएंगे। लेट्स गो लेट्स गो लेट्स गो। और एक स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी मिल जाए या फिर मुझे एक स्टिंग मिल जाए। स्टिंग बहुत बढ़िया चीज़ है यार। मतलब 20 रुपए में इतना बढ़िया कैफीन का शॉट मिलता है, ऐसा किक आता है। आँख नाक कान दिमाग सब खुल जाता है, दिल भी खुल जाता है उससे। आज शाम तक आई थिंक हम लोग कश्मीर की वादियों में होंगे, है ना। यार बरिस्टा है, पर ये बरिस्टा की कॉफ़ी नहीं पीनी। हाँ, कुछ सस्ता जुगाड़ चाहिए, और सस्ता जुगाड़ है स्टिंग। ओहो, हरियाली हरियाली।
ये लेट्स गो बॉयज। मैं आप लोगों को अगर मेरी व्लॉगिंग है वो बढ़िया लगे तो एक लाइक कर देना या कुछ कमेंट कर देना। सब्सक्राइब का तो ऐसा है कि अपडेट्स चाहिए तो कर लेना, अच्छा लग रहा हो कंटेंट तो कर देना, ना लग रहा हो तो मत करना। बाइक अपनी बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रही है अभी तक। सुबह अपन ने चेन ल्यूब कर दिया था, क्लीनिंग भी कर दी थी बिल्कुल बढ़िया ब्रश से। मुझे ऐसा लग रहा है ये एक रेस्टोरेंट है, यहाँ पर देखते हैं कुछ मिल जाए तो। अरे यार ये तो बंद ही लग रहा है पूरा, ये तो सब कुछ ही बंद है। अरे यार बी प्राउड ऑफ इंडियन आर्मी लिखा था, आई एम प्राउड ऑफ इंडियन आर्मी। पर अभी तो मुझे कुछ खाने को चाहिए। तो फाइनली स्टिंग मिल गई। तो भाई कैमरा मैंने आगे माउंट कर दिया है अब, ठीक है। और अपने को स्टिंग मिल गई है और आंखें खुल गई हैं, मज़ा आ रहा है। ओहो थोड़ी थोड़ी धूप भी दिखाई दे रही है। ये कैसे चला रहे हैं? भाई ऐसे निकलना सेफ नहीं है, इनसे थोड़ा सा दूर रहो। और निकलते हैं आगे। ये देखो ये नदी है, पानी देखो नदी में कितना खतरनाक हो रखा है। ये ऐसे यहाँ पर पानी का जो बहाव है इसको कंट्रोल करने के लिए ऐसे ये बैग लगा दिए हैं। वो वहाँ मेरी बाइक खड़ी हुई है। देखो जी ये नदी का पानी जड़ा है सब रोड क्रॉस कर गया। रोड यहाँ से कितनी दूर होगा? रोड इसमें होगा देख लो कितनी, कम से कम 100-150 मीटर तो है। 200 मीटर 200 मीटर लगा लो। 200 मीटर ये पार कर गया है पानी। अच्छा और गाँव वाले के अंदर पानी चला गया। अच्छा अब खेत से निकल गया पानी? खेत से बाहर निकल गया पानी। फसलों का थोड़ा बहुत बचाव हो गया, जिनके नहीं पानी पड़ा हाँ उसका बचाव हो गया, जिसमें पानी पड़ा है हाँ जी उसमें तो नुकसान ही है। और ये अभी कितने दिनों से लगा रहे हो आप ये पूरा? ये 15 दिन 15 दिन से? 15 दिन से यही चल रहा है। अच्छा जी। ये मजदूर काम लगे हैं मजदूर। बहुत नुकसान हो गया ये तो। ये सब नदी से ही आया होगा निकल के? हाँ जी ये सब नदी से आया, इधर ये नदी से आया सभी। नदी यहाँ से पार किया पानी। बोल रहे हैं नदी के लिए यही है हाँ कि ये तुम लेके आए हो यूट्यूब, हाँ ठीक है नहीं, इसका ये है भी तुम भी संजोग दो कि हमारी कोई मांग नहीं है, यही है भी इसका बन बाजे हाँ हम लोग का जड़ा है हाँ बचारेगा, आने वाले समय का बचारेगा। हाँ वही। ठीक है कि नहीं? ठीक है कि नहीं? अब इसको और कितना ऊंचा उठाएंगे? इसको लेवल है। अच्छा यहाँ इसके लेवल तक लेके आना है इसको? ठेकेदार को मालूम होगा, जितना करेगा उतना हम करी जाना है। अच्छा जितना ठेकेदार बोलेगा उतना हम करी जाना है। अभी मैं वहाँ से आया हूँ उस रास्ते से, वो देख रहे हो आप ऊंचा सा। अब ये कह रहे हैं कि ये पानी जो है पूरा उस रोड को भी पार कर गया था। बहुत तबाही हुई है यहाँ पे। बोल रहे ये सब पानी में बिल्कुल डूब गया था, ये सब पानी में। अभी ना मैं यहाँ पे हूँ, ये जैसे आप देखोगे ना तो ये पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल पास में है। तो अभी मैं पीछे चल रहा था ना तो ऐसे ही अचानक से BRO के बोर्ड दिखाई देने लग गए। मेरे को लगा कि BRO के बोर्ड से क्यों आ गए यहाँ पे। फिर मैंने खोल के देखा मैप, तो ये पाकिस्तान के पास वाला एरिया है पूरा।
ये पाकिस्तान का बॉर्डर है, इंडिया पाकिस्तान का। तो भाई अभी मैं पहुंच गया हूँ हमीरपुर और ये शर्मा वैष्णो ढाबा पे रुका हूँ खाना खाने के लिए। सुबह से अब कुछ खाने को मिलेगा। बीच में बिस्किट का पैकेट खाया था एक, और बढ़िया ढाबा है। हमीरपुर से अगर कभी गुजरो तो यहाँ पे रुकना है ना। नहाने की भी व्यवस्था है और बढ़िया खाना है, बढ़िया अंकल हैं ये, है ना। बहुत कम लोग होते हैं आजकल जो प्यार से बात करने वाले मिलते हैं। तो यहाँ पर एम्पल स्पेस है गाड़ी खड़ी करने की, बाइक खड़ी करने की, और बिल्कुल ऑन रोड है ये, ऐसा भी नहीं अंदर आके है, बिल्कुल रोड पे है। शर्मा वैष्णो ढाबा हमीरपुर। ठीक, तो अभी हमने मंगाया है एक पनीर पराठा दही के साथ, और एज़ यूजुअल यहाँ पर भी स्टिंग ढूंढ ली है। तो स्टिंग लेनी ज़रूरी है, बिना स्टिंग के बाद बनेगी नहीं। तो पराठा खाएंगे, थोड़ी सी पेट पूजा करके, दही खा के और स्टिंग पी के फिर निकलेंगे। हाँ तो जी हम शर्मा ढाबा से निकल चुके हैं। बातें करते हुए पता चला कि अंकल जी भी सेना से रिटायर्ड हैं और रिटायरमेंट के बाद जो है ढाबा चला रहे हैं, 39 साल नौकरी करके। ऐसा होना चाहिए। रिटायरमेंट का मतलब ये नहीं है कि अब घर में बैठ पड़े रहो और रेस्ट करो। रिटायरमेंट हो गई, उसके बाद भी हाथ पैर चलते रहें, उसके लिए कुछ ना कुछ काम करते रहो ताकि शरीर सही रहे। क्योंकि बॉडी जब काम करना बंद करती है तो ख़राब ज़्यादा होती है। चलती फिरती बॉडी ख़राब नहीं होती। और अभी अभी एक चीज़ और पता चली। मैंने बैग खोला, उसमें एक पैकेट जो मैं ये सोच के लाया था जिस उसके अंदर मेडिसिन्स हैं, उसके अंदर मेरे कॉफ़ी के पाउचेज़ हैं। तो मैं दवाइयाँ भूल गया हूँ और कॉफ़ी ले आया हूँ। तो अभी उधमपुर से हम आई थिंक लगभग 80 किलोमीटर दूर हैं, लेकिन पहाड़ों की शुरुआत हो गई है। और अभी ये तो शुरुआत है। कश्मीर तो बहुत सुंदर है। ओह, कल जब श्रीनगर से निकलेंगे सोनमार्ग और कारगिल, द्रास की तरफ, फिर लेह की तरफ, जोजिला पास, तब आएगा मज़ा। और यहाँ तो बारिश हो रही है। आई थिंक कुछ ज़्यादा नहीं है ये, मतलब थोड़ी बहुत हो रही होगी कहीं पे, हल्की फुल्की। देखते हैं, अगर ऐसा लगेगा कि ज़्यादा तेज़ हो रही है तो रुक के फिर अपना रेनकोट पहनेंगे। और अगर ऐसे ही हल्की फुल्की रही तो फिर जो है चलते रहेंगे। क्या स्ट्रेट रोड है, अरे वाह। ऐसे रास्तों पे आता है चलने में मज़ा। ये कठुआ का एरिया है पूरा, और अच्छा खासा माउंटेनियस रीजन है ये। मुझे लगा था कहीं उधमपुर के बाद मतलब पहाड़ियाँ शुरू होंगी, बट ये काफ़ी पहले ही स्टार्ट हो गया है। पेट्रोल भी कम हो गया है, रिजर्व में लग गई है। अब कहीं रुक के पेट्रोल डलवाना पड़ेगा।
मुझे तो लग नहीं रहा यहाँ पे आसपास कहीं पेट्रोल पंप है। अब तो कोई छोटा टाउन आएगा तब वहीं पे शायद कुछ मिलेगा। वैसे चल जाएगी आराम से 50 किलोमीटर तो, 50 किलोमीटर में एक पेट्रोल पंप तो आ ही जाएगा। उधमपुर 66, श्रीनगर 213, 66 किलोमीटर तो चली जाएगी आराम से, रिजर्व में ही चली जाएगी। यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं काफ़ी शांतिपूर्ण जीवन जी रहे हैं ये। वैसे यही होता है, जो शहरों में रहते हैं उनको गांव की ज़िंदगी अच्छी लगती है, ऐसी जगहों की ज़िंदगी अच्छी लगती है, रिमोट एरियाज़ की। और जो इस यहाँ पर रह रहे हैं उनको ये लगता होगा कि हम शहरों में जाके रहें, ज़्यादा पैसा कमाएं, लग्जूरियस लाइफ जिएं। दोनों के लिए ही लग्जरी की जो डेफिनेशन है वो बिल्कुल अलग है। हमारे लिए ये लग्जरी है और इनके लिए शायद वो लग्जरी है। आई थिंक जिसके पास जो है उसी में खुश रहना चाहिए। हाँ, घूमो फिरो, एक्सप्लोर करो, पर आपके पास जो है उसमें भी खुश रहो। क्या बढ़िया लग रहा है पूरा एरिया। पेट्रोल भरवा लेते हैं भाई, पेट्रोल पंप आ गया। भाई मैं अभी यहाँ रुका हूँ, नज़ारे देखो, लुक एट दैट, लुक एट द स्काई। और ये अपनी ब्लू डेविल। Proud to be an Indian. Yes. वैसे तो मैं काफ़ी पेट्रियोटिक किस्म का इंसान हूँ। बच्चे खुश हो गए, मैं भी खुश हो गया। आई थिंक दीज आर द मोमेंट्स यू ट्रैवल फॉर ना। ऐसे ही रैंडमली अननोन लोग आपको मिलते हैं, हाय करते हैं, बाय करते हैं, बातें करते हैं। जैसे मैं शर्मा ढाबा पे वो अंकल के साथ बात करके आया हूँ। अब मैं जल्दी से बात करता नहीं हूँ किसी से। वो तो वहाँ पे अर्ध सैनिक कैंटीन लिखा हुआ था, तो मुझे समझ नहीं आया अंकल ने ऐसे क्यों लिखा हुआ है अर्ध सैनिक कैंटीन, क्योंकि ऐसे तो कैंटीन कोई बना नहीं सकता कहीं पे भी। फिर उन्होंने बताया कि मैं सेना से रिटायर्ड हूँ और कैंटीन का एक छोटा सा काउंटर या कैंटीन, एक छोटी सी कैंटीन यहाँ पर बनेगी, तो मैं कैंटीन से सामान लाकर सेल कर सकता हूँ। आई डोंट नो वो इस चीज़ को कैसे कर रहे हैं। मुझे ये भी नहीं पता कि वो ऐसा कुछ प्रावधान है कि नहीं है, बट दिस इज़ व्हाट ही सेड। उसी से मुझे पता चला कि वो सेना में थे। फिर मैंने भी बता दिया कि मेरे भी पापा जो है वो इंडियन एयरफोर्स से रिटायर्ड हैं। इसी कनेक्शन से दो चार बातें और हो गई। भाई बहुत तगड़ा जाम लग गया है यहाँ।
निकल जाएगी। मेरा बैग चौड़ा है ना थोड़ा, चलो देखता हूँ। ये 3-4 किलोमीटर तक का जाम लगा हुआ है और ये कुछ राइडर्स यहाँ खड़े हुए हैं। बस यहीं तक। ओके भैया, थैंक यू। तो अभी क्या हुआ था उधमपुर में ना, बहुत ज़्यादा जो है मिट्टी और बहुत ज़्यादा जाम वाम लगा हुआ था, बिकॉज़ लैंडस्लाइड्स हुए थे, बारिश हुई थी, तो बहुत गंदा हाल हो रखा था। तो मेरा मूड काफ़ी ऑफ हो गया था, तो मैंने कैमरा जो है निकाल के रख दिया था बैग में। हालांकि वो चीज़ मेरे को रिकॉर्ड करनी चाहिए थी, क्योंकि काफ़ी मुश्किल वाला वो था वो। तो उसी बीच में जब वो इतनी बहुत ज़्यादा कीचड़ था, जूते और सब कुछ ख़राब हो गया है, तो बाइक में भी कुछ आवाज़ आने लग गई। अब पता नहीं इंजन से आ रही थी या वैसे कहीं मिट्टी फंस गई, समझ नहीं आ रहा, लेकिन बाइक में से आवाज़ आ रही है और मेरा दिल बैठा जा रहा है कि यार कहीं ये रुक ना जाए, बीच में कोई दिक्कत ना हो जाए। जैसे तैसे करके मैंने वो उस जाम में से निकाल के और कहीं सामने आकर के, आगे आकर के थोड़ा सा एक पेट्रोल पंप पे रोकी, वहाँ पे उसको खड़े करके चेक किया। मेरे समझ में ना आए कि आवाज़ आ कहाँ से रही है। तो मैं जो है अपना धीरे धीरे हल्के हल्के स्पीड में चलता रहा। ठीक है, मैंने पूछा भी किसी से कि यहाँ पे कोई अगर सर्विस स्टेशन है या कोई मैकेनिक है जो देख ले बाइक को। वो किसी को पता ही नहीं हो, क्योंकि यहाँ पे ही होगा ही नहीं आसपास कोई, काफ़ी रिमोट एरिया है। तो अब मैं ऐसे ही चल रहा था, तो मैंने ये देखा साई वॉशिंग स्टेशन लिखा हुआ था। तो मैं यहाँ मुड़ गया और यहाँ पर ये ट्रक साफ़ कर रहे थे अपना। मैंने कहा यार मेरी बाइक धोनी है प्लीज़। वो बोला धो लो जी, धो लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने वहाँ खड़ी की और उसने मेरे को पाइप थमा दिया हाथ में, और मैंने वो अपनी बाइक पूरी धो दी। धोने के बाद स्टार्ट करके जैसे ही मैंने चलाई, आवाज़ ख़त्म। भाई साहब मैं इतना खुश। तो उसने बोला मेरे को कि ये कहीं मिट्टी विट्टी फंसी होगी, वो आपने धोई है तो मिट्टी निकल गई सारी, और वो ठीक है। तो अब आवाज़ नहीं आ रही है। आई एम फीलिंग रिलैक्स्ड अगेन। वो बंदे ने मुझसे पैसे भी नहीं लिए। कहता है कोई नहीं है, हमारा प्राइवेट है, हम ट्रक व्रक चलाते हैं, तो हम अपना धोते रहते हैं। कोई ट्रक धुलवाने आता है तो धो देते हैं। आपने बाइक धोई है, खुद ही धो ली, तो वो उसने पैसे नहीं लिए। हाँ, बढ़िया लड़के थे दोनों। 3 बज गए हैं ऑलरेडी और 170 किलोमीटर जाना है हमको। मैं लेट हो गया हूँ। फिर भी आई थिंक मुझे जो है 6 बजे तक, 6 साढ़े 6 बजे तक पहुँच जाना चाहिए श्रीनगर। अब क्योंकि बाइक वापस से स्मूथ चल रही है, तो मैं थोड़ी सी स्पीड पकड़ सकता हूँ। बाकी आप नज़ारे देखो, ये है ना बढ़िया।